Good afternoon, my dear students and respected teachers. I am Babita Mishra. Welcome all of you to today's virtual class of Sundargarh district. Dear students, how are you? I hope you must are fine. So, give me a smile. Okay? So, by smiling and you keep silence in my class, it is my request to you. Today, I will teach you an interesting poem of your English textbook. After summer vacation, it is your first class. So, first, I give you some information about the poem. You know that health is wealth, means swasthya is sampada. Among all the wealth, health is the biggest wealth of a human being, which cannot buy money. In our lifetime, if we are feeling illness, laziness, then the wealth have no more meaning. So, for good health, we must do follow some rules. What are these rules? Why we should follow? So, first rule is, early to bed, early to rise, makes a man healthy, wealthy and wise. Okay? So, we should get up from bed early in the morning and spend half an hour for exercise or maybe for running or maybe for yoga or pranayama. So, by this exercise, we must keep our body strong and stout. Okay, so for this reason, we must do some exercise. By exercise, we also concentrate our mind in study and overcome all the hurdles in our life. So, health is wealth. Okay, so now go to the smart board to start our topic. Dear students, I am Babita Mishra, teacher of Government EP School Bhatma, and today our topic is run, run, run. Okay, so run means it is a action word. Run means it is a action word. So how you run? Simply, when our legs move faster than the walking. माने आमे चालिवा अपेक्षा जेते बेला हमर गोडोटा जोर से चले आमे तांको कहंती run. So running is one type of exercise, from then our body must fit. So, in this poem, our poet advised us every day or all the children must do running in an open field. Why in an open field? Because you inhale the fresh air. See? So, by this, then out of the laziness and strong our lean, strong our mind also can overcome all the problems. So, we start every day for half an hour, the running. Okay? So, look at the picture. So, what are the benefits of running? Why we should run? Ame kahe ki pila mane dodiba? Okay? The first point is, strengthens muscles. We strengthen our muscles. Ame muscles ku strong kariba. Siti lagi ame pila mane dodiba, nahi? Then, strengthen our lungs. Amaro lungs ku, phus ku, ame madhya strong kariba. Then, weight control. Ame potala dubla hawa ni, ba adhika mota hawa. Nine. Then, strong immune system. आमर जो रोग प्रतिरोधक शक्ति अच्छी ताकु मध्ये आमे स्ट्रांग करिबा शक्तिशाली करिबा. Then, reduced risk of heart disease. बेले बेले आमर हार्ट डिजीज हुए नहीं ताले ए जो आमर आक्रमण करे हार्ट डिजीज को आमे मध्ये ए जो एक्सरसाइज द्वारा ताकु मध्ये कंट्रोल कर परिबा. Then, improved blood pressure. आमर शरीर जो रक्तचाप को मध्ये एहा नियंत्रण करे. Then, improved brain function, our mastishko ku madhya ya function da. So for this reason, must start our day with running. Okay? You give me your promise that you must run every day for half an hour regularly or daily. Okay? Then the poem Run, Run, Run was written by Mary Dunn, who was a poet of Ireland. So where is Ireland? So Ireland is a small island situated in UK and it is in Europe. Okay?
So she was born on 8th March 1844 and died on 1945. Okay. Name was Mary Dunn. Then you open your book, page number 1. Topic is run, run, run. So see, here is a mark, punctuation mark. It is the mark of exclamatory, surprise, suspense. Okay. So first we cover the pre-reading part, then while reading part, one stanza, then second stanza, then third, then fourth stanza. Okay. Look at the title of the poem and guess who runs. A small child runs. Okay. Then where does she run? Where does she run? She can't get out. Only for enjoyment. Only for pleasure. Then where does he run? Where does he run? He runs in an open field. Okay. Does he run out of his own interest? Or some asks him how to run? She निज खुशी रे दौड़ुची ना ताकि जने कहूची. No, he runs out of his own interest. निज खुशी पे से निजे दौड़ुची. Then does he get pleasure out of running? Get pleasure? Yes, he gets pleasure out of the running. Then now we read the poem. Okay. Then first I explain the poem stanza by stanza. Okay. Away from the city and into the sun. Out of the country, run, run, run. Run in the raindrops, run beneath the trees. Run little races with each little bridge. Run down the hillside, run up the lane. Run through the meadow, then run back again. Run and be merry all through the day. Run to the country, away, away. Okay? So now you only listen. Don't open your book. Then away from the city and into the sun, out of the country, run, run, run. First you write down the meaning. City means the town. What do you mean by city? Where the population is more than 1 lakh. And in India, Delhi is the first greatest city all over the India. So away from the city and into the sun. Away from the city means? Away from the city means leave the town. Means the poet advises you leave the town. Tume town nu bahari aso. And into the sun. Here sun means daytime. Day means away from the city. You leave the town and come to the open space where the sun rays are falling. Okay. Out of the country. Here country means small village. Okay. Means you leave the city and get into the sun, and out of the country means in village you start run, run. Okay, so look at the picture. Okay, so in this picture you see away from the city they left the township. They left from the township, leave the township. Why? Only the where the sun rays fallen on the grass. Okay. And in this picture you see out of the country. Out of the country means they are running inside the village. No, they are the running, or the children are running, or students are running inside the country, inside the village. Run, run. So here you imagine why the poet, why you leave the city. What is the reason? Tumhe kahin ki soror bari asibo? Because in township, in every city, you see, there the population is more. There is busy roads and there are the clumsy roads and also no fresh air for inhale. Tal nishwas prashwas pai sethi mukta vayu ba bisuddha vayu mile nai. Chari ade bhira, chari ade dhuli dhua thai. So you leave the city and come to the village and started to run. Okay? The first stanza is clear. You look at the turn and run. These are the in the different color. So sun and run is the rhyming word. Okay? Sun and run are the rhyming word. Then second stanza. Run in the raindrops. Run beneath the trees. Run little races with each little bridge. Run in the raindrops. Run in the raindrops. Okay. Look at the picture. They are running in the raindrops. Okay. Run beneath the trees. Here beneath means. Here beneath means. Under, tole, tole. Okay. So
रन बिनी द ट्रीज लुक एट द पिक्चर रन बिनी द ट्रीज छोट छुआटी गच्छ तले मध्ये से दौड़ुची रन लिटिल रेस हियर लिटिल मीन्स हियर लिटिल मीन्स स्लोली आउ रेसेस मीन्स कंपटीशन प्रतियोगिता तो रन लिटिल रेस विथ ईच लिटिल ट्रीज से रेस करिवो कंपटीशन करिवो स्लोली कहाँ सहित करिवो विथ ईच लिटिल ब्रीज मीन्स व्हेयर द कूल एयर इज ब्लोइंग एट द टाइम चिल्ड्रेन आर रेसिंग विथ द कूल एयर इन स्लो पिला माने ठंडा पवन सहित पिला माने धीरे धीरे से दौड़े दौड़ प्रतियोगिता करिवे रन इन द रेनड्रॉप्स एंड ऑल्सो रन इन द रेनड्रॉप्स वर्षार जो बिंदु पड़ुथिबो तले दौड़े रन बिनीथ द ट्रीज गच्छर तले दौड़े एंड कंपटीशन करिवे बा प्रतियोगिता करिवे कहा सहित ना ठंडा पवन मृदु मलय पवन सांगरे एमाने कंपटीशन ओके सो हियर राइमिंग वर्ड इज ट्रीज ब्रिज व्हाट डू मीन बाय राइमिंग वर्ड मींस प्रोनाउंसिएशन इज सेम तार उच्चारणगत समानता था समानता ता पाखरे अछि माने प्रोनाउंसिएशन इज सेम देन थर्ड स्टैंजा रन डाउन द हिल साइड रन अप द लेन रन थ्रू द मिडो देन रन बैक अगेन रन डाउन द हिल साइड ओके सो लुक एट द पिक्चर रन डाउन द हिल साइड सो इट मे बी द हिल सो यू रन डाउन द हिल साइड पहाड़ रो कड़े कड़े तुमको दौड़ा को हम कहीं आमर नेचुरल ब्यूटी दीज आर द हिल्स दीज आर द स्ट्रीम्स दीज आर द रिवर्स दीज आर द मिडोज दीज आर द नेचुरल सीनरी ऑफ ए विलेज सो यू रन डाउन द हिल साइड यू रन नियर द हिल रन अप द लेन देन मींस नैरो रोड गली गली रास्ता ओके सो एंड रन अप द लेन यू ऑल्सो रन अप द लेन अप मींस ऊपर डाउन मींस तल ओके रन थ्रू द मिडो सो मिडो मींस ग्रीन ग्रास लैंड ओपन ग्रीन ग्रास लैंड पूरा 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 घास पड़िया ओके दैट इज मिडो सो रन थ्रू द मिडो देन रन बैक अगेन ओके सो रन डाउन द हिल साइड यू रन नियर द हिल साइड एंड रन अप द लेन जो टिके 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 उठानी जगह थी से तुम्हें दौड़ रन थ्रू द मिडो घास पड़िया भी दौड़ व्हिच फील्स ए सॉफ्ट मैट नहीं पूरा गदी गदी लगे मिडो नहीं देन रन बैक अगेन लुक एट द पिक्चर ऑफ मिडो ओके पिक्चर ऑफ मिडो देन रन बैक अगेन ताले यू रन डाउन द हिल साइड रन अप द लेन देन रन थ्रू द मिडो देन रन बैक अगेन ओके सो थ्रू द अप एंड डाउन इन आवर लाइफ ऑल्सो अप एंड डाउन मीन ऊपर आउटर सो इन आवर लाइफ ऑल्सो सो मेनी सिचुएशंस अप एंड डाउन सपोज इन योर क्लासरूम यू फर्स्ट अटेम्प्ट यू मे बी फेल्योर सो यू डन टेक आवर इन दैट पोजिशन मस्ट मूव फॉरवर्ड यू मस्ट अप द लाइफ सो इन दिस वे अप एंड डाउन ऑल्सो ए रूल ऑफ आवर लाइफ जीवन रे उत्थान पतन लगी तुम जदि थे पतन है तुम से पतन रे न रही केमती पुणी ऊपर को चढ़ पुणी केमती सीढ़ी चढ़ से पिला तुमको चेष्टा करवाक पड़ी है तुमको पोएट एटा तुमको एडवाइस दे लास्ट तंजा रन एंड बी मेरी ऑल थ्रू द डे रन टू द कंट्री अवे रन एंड बी मेरी योर मेरी मीन्स चीयरफुल इफ यू रन इफ यूर स्टार्ट योर रूटीन लाइफ विथ रनिंग देन ऑल थ्रू द डे यू मस्ट बी चीयरफुल यू मस्ट बी एंजॉय योर होल डे रन टू द कंट्री मीन्स यू मस्ट रन इनसाइड द विलेज नॉट इन द टाउन नॉट इन द सिटी सो फॉर एंजॉयमेंट फॉर चीयरफुलनेस यू मस्ट रन द मॉर्निंग आवर फॉर हापन ओके सो तुम्हें जदि पिला माने सकाळु टिके दौड़ा धापा करि दबो ताले तुम्हारा दिन मान तुम बढ़िया से जी ताले कोठी दौड़िया पई कवि कहले यू मस्ट रन इनसाइड द तुम्हें गाँव पाखापाखि बा ग्रामांचल रे जो गच्छ लता भर्ती थी बो, खोला पड़िया थी बो, तुम्हें पिला माने सेठी दौड़े तो क्लियर देन नाउ आई एक्सप्लेन द समरी मेरी डन एडवाइस द चिल्ड्रेन टू रन एंड बी हैप्पी थ्रू आउट द डे रनिंग इज ए वेरी गुड एक्सरसाइज सो द पोएट वांट्स द चिल्ड्रेन टू गो अवे फ्रॉम द सिटी
crowded city and run towards the countryside. She advised to run into the sun, run in the raindrop, run under the shady tree, and also doing race competition with the breeze. She also asked to run down the hillside, run up the lane, run down the hillside. She wants the children to run and play around in the beautiful nature. She advised to run through the up and down and come back again. Running is a really very good exercise. Why? It is a very good exercise because it keeps us healthy and active. So the poet encouraged the children to run. कुछ आउ थे सुनवा ताले ए जो कविता रो कवयित्री होचंती मेरी डांस ताले से पिला मान को कोन कहउचंती तुमे माने जदी पिला माने सकाळु बा दिन रो आरंभ जदी रनिंग रे कलो ताले दिन भर तमे खुशी रे रहिबो काहे कि ना रनिंग हेउची बा सकाळ रे एक्सरसाइज हेउची गोटे वेरी गुड एक्सरसाइज वन कवि इच्छा करचंती जे तमे गहळी सिटी एवं कंट्री साइड रे बा भिले साइड रे तुम्हें तुम वॉकिंग बा रनिंग बा जॉगिंग तुम्हें पुत्र योगा प्राणायाम तुम्हें माने कर आमे कोठी दौड़ा आम खोला पड़िया रे जो सूर्य मुख किरण पड़ू एवं बर्षार टोप टोप बिंदु एवं गछर तल एवं पहाड़ रड़ाणी पहाड़ उठाणी यही जगार आम दौड़ा ताले हाथ या सरु गली रास्ता से जगार दौड़ा को जारी रखे आम जदि पे दौड़ रखे आमर नेचर आमर जो प्रकृति आमको एत सुंदर दे सौंदर्य भितर आम जदि दौड़ा आम मन बहुत खुश रहे आम बहुत खुशी हवा एवं कवि कहते जे रन थ्रू द अप एंड डाउन जीवन उत्थान पतन आम को आगे पड़ो आम नट कि आमको आगे पड़ो ताले रनिंग इज ए रियली गुड एक्सरसाइज आम दौड़ा बा आम रन करवा गोटे सबुठार भल एक्सरसाइज अटे कहीं आमको सुस्थ आ सबल रखे तेणु आमको कवि आडभाइस दौर परामर्श दौंटे पाने तुम्हें घरे लैपटॉप मोबाइल न खेली तुम्हें सका दौड़ा को आरंभ हटात द मोराल भैल्यूज नेवर बी स्टक इन वन प्लेस Never be stuck in one place means not willing to move forward, unable to move. ता माने आमे गोटिए जागारे पूरा स्थिर ही रहिबा ना आमको आगो को मारिबा को अछि नै गोटे छोटो छुआ तमे देखिबा जे से प्रथम प्रथम जे त चालू छि पड़ी जाउ छि पुण उठु छि पुण पड़ु छि पुण चल नै ताले आमे जदि गोटे प्रथम प्रयास रे बा प्रथम चेष्टा रे आमे विफल हेले छेत्रे आमे नट कि आमको आगो को मारि जिबा को हेबो Then one should always be merrily running. Means, आमे जदी का तले आमर मनो निश्चित भावे खुशी रहे, नहीं? ताले here running means आमर liking for a new job. पैसा पत्र दौड़ीबा को पड़ी बो. आमर पढ़ारे result फलो करीबा पे हमको दौड़ीबा को पड़ी बो. ताले हमको कौन करी बो? ये जो दौड़ीबा रे हमको जो खुशी मिली बो, जो आनंद मिली बो, ताहा अटकी जीवारे मिली बो. Running towards new things can bring so much happiness. हला जदी आमे आगो को आगो को मारी मारी चल रही है रनिंग मीन्स टू मूव फॉरवर्ड ओके ताले आगो को हमें ताले मारी मारी जीबा ताले हमर कोन हेबो हमको जो आनंद मिलिबो से आनंद केंथरे मिलिबो अनंत भाव रे कोनसी बाधा विघ्न आसीले कोनसी असुविधा आसीले हमें सेठी नॉट की गोटे छोटो शिशु परि पुणी हमें उठिबा पुणी ठिया हबा पुणी आगो को मारी मारी जीबा हमर देह को सुस्थ सबल हला ताले ए तीनोटी मोरल दिलु पिला माने तमे पछ ताले आई रिक्वेस्ट यू मस्ट अप्लाई इन योर लाइफ ओके डोंट स्टॉप इन वन नाउ आई विल आस्क यू सम क्वेश्चन यू गिव मी द आंसर ओके सो फर्स्ट क्वेश्चन इज हु इज द पोएट ऑफ द पोएम रन हु इज द पोएट को पिला माने हमरो ए कवितार कवि किए को पिला माने ए कवि हमरो कवि किए ओ टेल मी फ्रॉम आयरलैंड मेरी हु इज द पोएट हु इज द पोएट हु इज द पोएट को पिला माने हां शेक्सपियर को को वेरी डन वेरी डन वेरी गुड मेरी डन इज द पोएट ऑफ द पोएम रन राइट डाउन इन योर कॉपी मेरी डन इज द पोएट ऑफ द पोएम देन व्हाट डस द पोएट टेल अस टू डू कवि हमको कौन कहउचंदी करबा पई को पिला माने
कवि हमको कौन कहते कौन कहते पे वेरी गुड वेरी गुड द पोएट टेल्स अस टू रन एंड टू रिमेन हैप्पी थ्रू आउट द डे नहीं आम जदि सका दौड़ा तेल दिन भर आम पूरा खुशी से रहा नहीं देन थर्ड क्वेश्चन डज द पोएट लाइक टू रन इन द रेनड्रॉप आंसर आसीगला ना पिला माने हो को तर आमे वर्षा बिंदु जगार आम दौड़ा जदि दौड़ा कहीं दौड़ा हो पिला माने यस द पोएट लाइक टू रन इन द रेनड्रॉप बिकॉज़ ही एंजॉयड प्लेइंग एंड रेसिंग विद द रेनड्रॉप जो वर्षा बिंदु सहित खेल दौड़ा कवि को भल लगे से कवि रेनड्रॉप सहित खेल नाम कह पे जो थी आमको दौड़ा दरकार चेस दरकार लुडो दरकार नो दे खेल दरकार कह पे वेरी गुड नंबर टू खो खो देन क्रिकेट फुटबॉल फुटबॉल हॉकी कबाडी खो नो सो दीज आर द आउटडोर गेम क्रिकेट फुटबॉल हॉकी कबाडी खो खो आर सम ऑफ द गेम्स फॉर रनिंग इज रिक्वायर्ड नाइ ताले तुम आउटडोर गेम भल लगे ना इंडोर गेम भल लगे व्हेन यू लाइक फर्स्ट प्ले दीज आउटडोर गेम नाइ बाहर हमें खेलबा घर बस की खेलबानी नाइ देन सेकंड एक्टिविटी राइट वन राइमिंग वर्ड फॉर ईच ऑफ द फॉलोइंग आमे दी राइमिंग वर्ड लिखिबा आमे लिखि छन ऑलरेडी पोएम रे पढला बले देखि छन देख सन राइमिंग वर्ड सन सन आज कौन पिला माने सुनु ना किबे को सन को हां टेल टेल सन वेरी गुड रन टेल ले अगेन देन ले अगेन को को अगेन वेरी गुड हां देन ट्री ब्रिज देन डे अवे गुड वेरी गुड वेरी स्मार्ट सिलोन देन राइट मीनिंग ऑफ ईच वर्ड चूजिंग फ्रॉम ब्रैकेट क्वेश्चन अर्थ होला एठी केते गुड़िए शब्द देसी आमे तार तळे जाइछवा शब्द सहित कोटा मैचिंग कर एठी आंसर भी अछि तमको खाली बाछी की लेखिया को पड़ियो तळे क्वेश्चन अछि ऊपर आंसर अछि तमको पिला माने बाछी की करबा को पड़ियो सो फर्स्ट वन इज मेरी तले मेरी रो मीनिंग माछ मेरी रो अर्थ कोन कहिदिली मेरी को पिला माने पूरा हां केयरफुल मेरी मीन केयरफुल नो हां वेरी गुड चेयर केयरफुल देन ब्रीज हीट कूल एयर देन लेन देन एरो रोड नो देन रोड हां देन मिडो वेरी गुड केयरफुल वेरी गुड देन राइट फाइव वर्ड यूजिंग आईएनजी लाइक रनिंग तले पिला माने तमे भर्ब पढ़ी छ नहीं रन इज एक्शन वर्ड रन इज ए भर्ब सो इन भर्ब देयर आर द थ्री फॉर्म वर्ब 1 वर्ब 2 वर्ब 3 ओके दे आर एसीएस देन लास्ट वन इज आल्सो वी आर आईएनजी सो हियर यू आर ओनली आईएनजी विथ दिस एक्शन वर्ड दीज आर द एक्शन वर्ड दीज आर द भर्ब यू आर ओनली आईएनजी विथ दिस एक्शन वर्ड तुमको यदि पे आक्शन वार्ड दिखाई तुम्हें तार सहित आई एन जी तुमको जो करने को पड़े फर एक्जापल रन रनिंग देन प्ले प्ले प्लेइंग वेरी गुड वेरी गुड देन प्लेइंग देन राइट राइट राइटिंग राइटिंग वेरी गुड राइटिंग देन ईट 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 Eating, very good. Good boy, sunna pila. Nah, top one for another pouchy. Nay, then a jump, jump. Hey, back. What? Jump. ING verb. Very good. Jumping. Then a draw, draw. Chitra kariba. Draw re. Very good. Drawing. Drawing. Then, next activity. No, here. राइट कंपाउंड वर्ड यूजिंग साइंस कंपाउंड वर्ड तुम पढ़ी पिला माने जोगिक शब्द नहीं जोगिक शब्द कौन हुए ना ए कंपाउंड वर्ड इज ए सीरीज ऑफ टू और मोर वर्ड दैट कलेक्टिवली फॉर्म ए सिंगल वर्ड दैट हैज एन एंटायरली न्यू मीनिंग
ताले सपोज सन फ्लावर सपोज सन प्लस फ्लावर ताले सन अर्थ फ्लावर अर्थ अलग अलग किंतु आमे ताको जेतले जोड़ी देबे जोड़ी देबा से कोन हेबो ना सन फ्लावर गोटे फूल ना को बुझेला सूर्यमुखी फूल हला जेम सपोज आमे बुक चेक बुक नोटबुक सपोज आमे करिले नोट प्लस बुक इक्वल टू नोटबुक जदि जार तो कंपाउंड वर्ड तले एटी एटा गोटिए शब्द जेतले दुइटा एको मिसि जाउचंती से गोटिए शब्द हे जाउ पिला माने राइट डाउन दी कंपाउंड वर्ड इन योर कॉपी सो दुइटा शब्द मिसिले गोटे शब्द हला एवं एही शब्दर अर्थ संपूर्ण भाबरे अलग ओके सो सिमिलरली यू मेक कंपाउंड वर्ड यूजिंग साइन तले आमे पिला माने कोन करिबा साइड को नै आमे कंपाउंड वर्ड तयारी करिबा तले कोन हेबो रिवर प्लस साइड कोन हेबो रिवर प्लस साइड रिवर हाँ वेरी गुड रिवर साइड देन सी साइड सी प्लस साइड साइड वेरी गुड हाँ वेरी गुड सी साइड देन रोड प्लस साइड रोड प्लस साइड रोड साइड रोड साइड वेरी गुड हमारा एक नंबर सुना दिला ना सब आंसर हमारा कौन सी वेरी गुड लेफ्ट साइड देन लेफ्ट साइड वेरी गुड लेफ्ट साइड So now I give you some exercise to do at home and show your class teacher. Fill in the missing words and complete the stanza. ऐसे हमारे केतोटी word missing हो ची, तो हमें word गुड़ी को लिखिवो एवं stanza को fill up करियो. Okay? Then order the jumble letters and make words. तल ऐसे हमारे केतोटी jumble letter गुड़ा को दे ची. तुम्हें ताकु नहीं, तो मैं correct word गुड़ी को करियो. Okay? So, thank you for your cooperation. Have a nice day. I will meet you in the next class. Have a good day. Thank you.